इस डबल एंडेड स्प्रे फैन की ऑनलाइन प्राइस चेक करो 2799, 1387, 1888, 725, 1490 तक मिलेगा आपको ये ऑनलाइन। लेकिन आपको ये सेम प्रोडक्ट मिलने वाला है हैप्पी में सिर्फ 699 रुपीज का। इसमें आपको डुअल फैन मिल जाएगा 3 स्पीड के साथ। इतना ही नहीं 90 डिग्री रोटेट भी करेगा ये फैन, और इसमें आपको ये कूल मिस्ट स्प्रे भी मिल जाएगा। और ये चार्जेबल प्रोडक्ट है, इसमें आपको लॉन्ग बैटरी लाइफ भी मिल जाएगी। और ये प्रोडक्ट मिल जाएगा सिर्फ 699 रुपीज का। इसको आप रिमोट से भी ऑपरेट कर सकते हो। तो इसको परचेस करने के लिए जल्दी विजिट करो गाइस हैप्पी होम्स।